जय भीम साथियों, आज हम बुलंदशहर के सिकंदराबाद में, जहां पर हमारे साथ कुछ लोग खड़े हुए हैं और 2019 की राजनीति पर हम चर्चा करेंगे। सर, मेरा आपसे पहला सवाल ये है, 2019 का चुनाव बहुजन बनाम मनुवाद का होने वाला, आप क्या कहेंगे? ये जो चुनाव है ये बहुजन बनाम मनुवाद का इसलिए हो रहा है क्योंकि मनुवादियों ने सदियों से बहुजन लोग हैं उनका शोषण किया है, उनके अधिकारों को मारा है, उनके हकों को छीना है। तो क्या लगता है 2019 में बहन कुमारी माता पीएम बनेंगे? बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है कि बहन कुमारी मायावती जी जो है 2019 में प्रधानमंत्री नहीं बनेंगी। अभी से ही सभी दलों ने उन्हें अपने नेता मानना स्वीकार कर लिया है और समर्थन देना शुरू कर लिया है। आप बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट के हैं, तो क्या लगता है आपको बुलंदशहर की जनता क्या देख रही है, कैसा देख रही है 2019 के चुनाव के लिए? बुलंदशहर की जनता जो है बहन कुमारी मायावती जी को प्रधानमंत्री जी के रूप में देख रही है और इस 2019 का चुनाव नहीं है, ये जो है बहुत सारे अधिकारों की रक्षा का चुनाव होगा। और आप क्या कहना चाहेंगे, 2014 से जब से बीजेपी की सरकार आई है, दलितों पर अत्याचार बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं, उसके लिए क्या कहेंगे? 2014 की मोदी सरकार आने के बाद से दलितों पे जो अत्याचार है उनकी संख्याएं बढ़ी हैं, क्योंकि ढोंग दिखाते हैं मंचों पे, ये कहते हैं कि हम जो है बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, जबकि ज़मीन पर उन पर अत्याचार किए जाते हैं, मारपीट की जाती है, उनके जो संवैधानिक अधिकार है उनका हनन किया जाता। तो क्या लगता है 2019 में पूरी तरह से दलित समाज ने, बहुजन समाज ने कमर कस ली है कि 2019 में बहन कुमारी मायावती को पीएम बनाएंगे? उत्तर प्रदेश में ही नहीं, पूरे देश में 2 अप्रैल के बाद से बहुजन समाज के जो लोग हैं जो जागरूक हुए हैं, एक लहर है और पूर्ण बहन कुमारी मायावती जी को प्रधानमंत्री बनाएंगे। ये थे हमारे साथ हेमंत जाटव, जिन्होंने सीधा सीधा कहा कि 2019 में बहन कुमारी मायावती को प्रधानमंत्री बनाना, देश का प्रधानमंत्री बनाना, इस बार बहुजनों की सरकार बनेगी। मैं कैमरामैन राजेश जाटव के साथ गजेंद्र जाटव।